अस्सलाम वालेकुम। मैं जा रहा हूँ तुर्की जैज़ ट्रैवल के साथ। हम वहाँ पे जाएंगे सोगुत, जहाँ पे अर्तुल गाजी का मज़ार है, और वहाँ पे अल्प का यूनिफॉर्म भी पहनेंगे। आया सोफिया भी जाएंगे, और इसके अलावा इस्तांबुल और बुर्सा के अंदर काफ़ी सारी टूरिस्ट प्लेसेस को विज़िट करेंगे। आइटनरी की तमाम डिटेल्स डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद हैं। ये टूर 4 नाइट्स एंड 5 डेज़ के ऊपर मुश्तमिल होगा। आप में से जो भी यंग और एनर्जेटिक लोग हमें इस ट्रिप पे ज्वाइन करना चाह रहे हैं, वो दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर के ऊपर, डिस्क्रिप्शन में दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर के ऊपर कॉन्टैक्ट करें, और जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं वो 20 अगस्त से पहले जमा करवाएं, ताकि हम इस ट्रिप पे साथ जा सकें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।